सिरप कांड में बड़ा अपडेट है। कोल्ड ड्रिप सिरप मामले में बड़ा एक्शन हुआ है। परासिया में मेडिकल स्टोर का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। प्रवीण सोनी की पत्नी के मेडिकल का लाइसेंस रद्द। प्रवीण सोनी ने ही बच्चों को कोल्ड ड्रिप सिरप लिखी थी और प्रवीण की पत्नी ज्योति मेडिकल स्टोर चलाती थी। कोल्ड ड्रिप सिरप मामले में बड़ा एक्शन हुआ है। मेडिकल स्टोर का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। तो बड़ी जानकारी दे रहे हैं, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं छिंदवाड़ा से, जहां पर प्रवीण की पत्नी ज्योति जो कि मेडिकल स्टोर चलाती थी, उनका लाइसेंस रद्द हो चुका है और प्रवीण सोनी ने ही दवाई लिखी थी। प्रवीण सोनी ने ही बच्चों को ये दवा लिखी थी और प्रवीण सोनी की ही शॉप से, मेडिकल स्टोर से, जो उनकी पत्नी चलाती थी, वहीं से दवा खरीदी गई थी।